आप लोग जानते हैं कि प्रशासन की तरफ से, हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ से सभी लोगों के द्वारा इस कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए लगातार कार्य किया जा रहा है। और इसी कड़ी में विभाग के निर्देश के आलोक में ये भी डायरेक्शन निर्गत हुआ था कि जितने भी प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं या प्राइवेट डॉक्टर्स हैं जो बेगूसराय में हैं, अगर उनके पास कोई भी ऐसा व्यक्ति आता है जिसको सारी का ILI का सिम्टम हो, अर्थात उसको सर्दी, जुकाम, बुखार, सांस लेने में तकलीफ की सिम्टम हो, तो ऐसे व्यक्तियों की सूचना तुरंत ही सिविल सर्जन को देंगे ताकि हम लोग के संज्ञान में मामला रहे और उस व्यक्ति का हम लोग जांच करवा सकें, उसका इलाज करवा सकें। तो इस निर्देश के आलोक में सभी बेगूसराय जिला के जितने भी डॉक्टर्स हैं, निजी डॉक्टर्स हैं, निजी क्लिनिक्स हैं, आप सभी लोगों से अपील है मेरी कि अगर कोई भी व्यक्ति आप लोगों के पास इलाज के लिए ऐसा आता है जिसको सारी ILI के सिम्टम्स होते हैं, सर्दी, जुकाम, बुखार, सांस लेने में तकलीफ रहता है, अगर किसी को, उसकी सूचना तुरंत ही सिविल सर्जन को दें। अभी आज एक मामला प्रकाश में आया है कि एक ऐसा व्यक्ति जिसको इस तरह का सांस लेने में तकलीफ थी और उसको कुछ इस तरह के सिम्टम्स लग रहे थे, तो उसको बेगूसराय जिला के ही किसी निजी डॉक्टर ने उसको देख के सीधे पटना रेफर कर दिया और उसके बाद उसकी सूचना सिविल सर्जन को भी नहीं दी। हम लोग को आज सुबह उसके बारे में खुद उस व्यक्ति के द्वारा बताया गया। तो ये बहुत ही खेदजनक है, इस तरह का मामला नहीं होना चाहिए, ताकि कोई भी व्यक्ति अगर संदिग्ध हो तो हम लोगों के संज्ञान में, सिविल सर्जन के संज्ञान में जरूर ये बात आनी चाहिए। तो इसलिए सभी डॉक्टर भाइयों से अनुरोध है कि आप लोग इस कोरोना महामारी के इसके विरुद्ध आप लोग अच्छा काम कर रहे हैं, सहयोग कर रहे हैं, तो ये भी प्रशासन का सहयोग करें और ऐसा ना करना नियम के खिलाफ भी है। बेगूसराय जिला के सभी डॉक्टर भाइयों से अनुरोध है कि इसको सूचित करें प्रशासन को। अगर कोई व्यक्ति सर्दी, जुकाम, बुखार या सांस लेने में तकलीफ का अगर आपके सामने, आप इलाज के लिए आपके पास आता है, तो ताकि हम लोग उसका इलाज कर सकें। और ऐसा नहीं करना ये कानूनी रूप से भी गलत है, इसके लिए प्रावधान भी है। अगर इसमें इस तरह कार्य ना किया जाना, तो आप लोगों से अनुरोध है कि ऐसे कार्य से बचें ताकि कोई भी व्यक्ति किसी भी तरीके का दंड का भागी ना हो सके। बहुत बहुत धन्यवाद।